इधर नील गाय पड़ती है, नील गाय होती है। गाय प्लस हिरन का कॉम्बिनेशन लगता है तो सही, कोई आर्टिफिशियल नहीं है। घास तो खाते नहीं है भाई। भाई जिंदा है यार, वो सोया हुआ है भाई, बब्बर से रहे भैया बाबा। ऐसा है यार, बहुत टाइगर है वैसे, पक्षी शुतुरमुर्ग को जैसा लगे हुआ है भाई। पैरोट डिस्कवरी चैनल में देखा था इसको मैं। देखा जाए तो जितने भी जीव जंतु हैं वो सब खत्म होने लगे हैं, बहुत ही कम होने लगे हैं। क्योंकि पिछले बार आया तो ज़्यादा था और अभी कम होने लगे हैं। जितना भी बतख थे, जितना भी सब पूरा भी मतलब आधा हो चुका है। और देखते हैं क्या पता शेर दिखेंगे कि भी नहीं दिखेंगे, लेकिन फिर भी दिखलाने की कोशिश करूँगा। ये मेरा फ़र्ज़ है, मेरा कर्तव्य है। तो चलो चलते हैं। तो मित्रों अब जिस जगह पे आए हूँ वहाँ रहते हैं मगर, क्रोकोडाइल, जो कि दिखने पर बहुत ख़तरनाक रहते हैं भाई। बदबू भी आती है थोड़ी सी, दिखलाते हैं। अभी तो नहीं दिख रहा है यार, सामने से बैठ के हम वैसे दिखलाते हैं। मगर तो दिखा, एक ही मगर था, वो भी अगर मगर सोया हुआ है, मतलब कहीं जाके छुपा हुआ है, दिख नहीं रहा है। तो बाद में देखेंगे फिर। ये सिर्फ पानी बस है, पानी की टंकी बस है। तो चलो चलते हैं फिर इधर। तो उधर सोया हुआ है कोने में, जो बहुत पीछे साइड है। तो इधर चलते हैं। और इधर नील गाय पड़ती है, नील गाय, जो आप लोगों को दिखलाते हैं, शायद ही देखने को मिलेगा। देखा जाए तो काफ़ी लोग आए हुए हैं, स्कूल के छात्र भी आए हुए हैं भाई। इधर लकड़बग्घा मिला था पिछले बार, मछली लोगों को ऐसे खा रहा था खतरनाक टाइप सा, चाप के बहुत गंदे। तो अब आया है घड़ियाल की बारी। मैंने देखा कि 3-4 पीस है, मतलब 3-4 घड़ियाल है, जो बहुत ही खतरनाक है। सामने से दिखलाता हूँ, बहुत ही खतरनाक लग रही है। देख सकते हैं पीछे लिखाई हुई घड़ियाल, बहुत खतरनाक लग रही है भाई। सामने से दिखलाता हूँ आप लोगों को। और दोस्तों इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो थोड़ा सा सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक और कमेंट भी कर सकते हैं। मित्रों ये है घड़ियाल का घर, देख सकते हैं उधर हरा रंग का। दिख रही होगी, नहीं दिख रही होगी तो सामने जाके आप लोगों को दिखलाता हूँ। बहुत ही डरावना लग रही है जीवन में, पहली बार नहीं 3-4 बार हो चुकी है, लेकिन इन लोग अंदर में ही रहते हैं। बदबू मार रही है पानी, क्योंकि मछली खाते हैं इन लोग, और मछली पूरा बिच्छल महक रहा है। देख लो भाई, 3-4 है यार, 3-4 बहुत ही खतरनाक टाइप यार लग रही है भाई। भाई जिंदा है यार, उसकी चोंच से देखो, चोंच दिखला रहा हूँ आप लोगों को, चोंच दिखला रहा हूँ। अभी कैमरा बहुत क्वालिटी बहुत लो हो रही है, जूम कर रहा हूँ तो हल्का पोंछ के देखते हैं, नहीं है। सामने फिर देखते हैं आप लोगों को, सामने से दिखलाते हैं भाई। जल्दी जाना पड़ेगा, जल्दी जाना पड़ेगा। ये देखो, ये है पूंछ का घड़ियाल, ये देखो, ये रियल है, कोई आर्टिफिशियल नहीं है भाई। आँख बंद हो रहा है भाई, खा लेगा भाई माँ कसम। चलते हैं फिर यार। ये देख सकते हैं पीछे साइड घड़ियाल है, चबा चबा के खाएगा भाई, खतरनाक टाइप सा। वैसे पिछले बार भी आया था तो फिश खा रही थी, मतलब मछली खा रहे थे। अब चलो चलते हैं आगे की ओर। और कौन सा, अब तो बब्बर से आएगा शायद तक इसके आगे। तो चलो चलते हैं। तो अब आए हैं चीता वाले सेक्शन में, जो कि चीता अंदर की ओर चली गई है, क्योंकि अभी घाम बहुत हो रही है, मतलब धूप बहुत तेज कर रही है। ऑलमोस्ट 1 बजने वाले हैं। अब चलो चलते हैं बब्बर शेर के पास, जो कि सफ़ेद या तो येलो कलर का रहेगा, क्योंकि यहाँ पर टाइगर बदलते रहते हैं। अरे भाई मैं तो नील गाय को दिखलाना भूल ही गया, जो कि सामने में ही है। साला मेरा याद ही भूल गया था। ये देखो सामने में ही नील गाय, बहुत प्यारी लग रही है सामने की ओर। ये इधर ये पूरा नील गाय है, इधर एक पूरा नील गाय है। आपको बैक कैमरा से दिखलाना चाहूँ तो ये नील गाय है, ये देखो इधर की ओर, ये सामने से दिखलाते हैं आपको। ये नील गाय होती है। देखा जाए तो आधा हिरन और आधा गाय, दोनों वैसे ही बोल सकते हैं नील गाय। ये है नील गाय, जो कि इसके गले में कुछ अलग सी, अच्छा उसका कुछ ये टाइप सा है, कुछ गले में कुछ निकला हुआ जैसा, कुछ बाल टाइप सा है, कुछ बाल टाइप सा कुछ निकला हुआ है, देख सकते हैं। अच्छा लग रहा है, नील गाय है ये। देखा जाए तो गाय प्लस हिरन का कॉम्बिनेशन लगता है, ऑलमोस्ट समथिंग सेम वैसे ही लग रहे हैं भाई। तो चलो चलते हैं फिर। दोपहर का माहौल है और धूप बहुत तेज़ कर रही है, फिर भी आप लोगों को इतना जंतु जानवर का नज़ारा दिखला रहा हूँ। तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और फॉलो भी कर सकते हैं।
मेहनत तो लगती है भाई। अभी बब्बर से दिखलाऊंगा आप लोगों को, शायद तक अगर दिखेगा तो ठीक है, नहीं तो शायद नहीं देखेंगे, दूसरे जगह चलेंगे। सफ़ेद शेर लिखाई हुई है, क्या पता दिखेगा कि नहीं दिखेगा। इधर तो पूरा बंद ही रहता है, तो चलो चलते हैं फिर। इधर देखने के उत्सुक है लोग। भाई है ये देखो, है ये रहा है भाई, है वाइट वाला है दादा, ज़बरदस्त। चलो दिखा तो सही, ये देखो क्या खतरनाक लग रही भाई। सामने जाने पर तो पूरा ख़त्म। एक और कहाँ है, दो किस्त बोले थे, एक ही है क्या? अंदर तो जाके सो जाते हैं, इधर भी तो नहीं है। हाँ वो वहाँ पर बैठा हुआ है, वो देखो वहाँ पर बैठा हुआ है, नहीं दिख रहा होगा भाई, वो देखो वहाँ पर। रियल है ना, कोई आर्टिफिशियल नहीं है, सीधा ख़त्म है। ज़बरदस्त है यार, ख़त्म भाई। सामने आ तो गया, आर्टिफिशियल बिल्कुल भी नहीं है। खाने की तलाश में है भैया, वैसे कहीं खाने पीने की व्यवस्था हो जाए तो। घास तो खाते नहीं है भैया। तो मित्रों, जिसकी उम्मीद ना थी वो तो दिख गई, सफ़ेद शेर, जो कि बहुत ही भयानक रहा, बहुत ही खतरनाक टाइप से रहा भाई देखने को। और वैसे पिंजरा में था तो ज़्यादा डर नहीं लगा। और दो शेर थे, एक अंदर बैठे हुए थे और एक बाहर बैठे हुए थे, जो कि आप लोगों को बाहर में दिखलाया हूँ। अब चलो चलते हैं इस साइड भी, और भी क्या क्या है उसको दिखलाता हूँ। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक और कमेंट भी कर दीजिएगा। धूप बहुत तेज़ हो रही है तो सब्सक्राइब। बब्बर से लिखाया हुआ लायन इधर। तो चलो चलते हैं, देखते हैं भाई। वो सोई है, वो सोया हुआ है भाई, वो सोया हुआ है, वो देखो भाई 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 भाई, दिख नहीं रही होगी भाई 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 भाई, ये देखो ये सोया। अभी यार कैमरा क्वालिटी सारा लो है धूप की वजह से। सोया है भाई, सोया है। सामने जाके पता चली। क्या है, बब्बर शेर है भैया, बब्बर शेर सोई हुई है भाई, बब्बर शेर है। शेर मिला वो भी सोया हुआ, अच्छी बात। तो शेर भी मिला वो भी सोया हुआ, ठीक है। कल आराम करने का दिन है, वैसे धूप बहुत तेज़ है इसलिए आराम कर रहा है। तो चलो चलते हैं दूसरी। कौन सा, शायद मेरे को हिरन लग रहा है, जो कि बारहसिंगा जैसा सांभर लिखाया हुआ है, सांभर ऐसा कुछ है, दिखलाता हूँ आप मित्रों। ये देख सकते हैं आप लोग, ऊपर में सींग भाई, बड़ा बड़ा सींग है बाबा, सीधा पेट में गया तो ख़त्म है। घास खा रहे हैं, लेकिन लोग में सुंदरता नहीं है वैसे देखा जाए तो, क्योंकि यहीं रह पूरा हो गया ना पूरा। और इधर पूरा डस्टिंग इलाका है देखो पूरा, और वो पूरा कीचड़ में, पूरा कीचड़ में खेल रही है वो भी बारहसिंगा जो दिख रही है इधर। देखा जाए तो पहले जैसे माहौल नहीं है, लेकिन ठीक है देखने के लिए अगर आए तो। ये बारहसिंगा है, खतरनाक सींग लग रही है यार, उठा के सीधा पटकेंगे। तो चलो चलते हैं फिर इधर की ओर। इधर टाइगर भी है, चीता है। इधर की ओर आया हूँ मैं, क्या बोलते हैं, जो लकड़बग्गा लिखाया हुआ था, भेड़िया लिखाया है और लोमड़ी लिखाई हुई है, देखते हैं कि नहीं। और आप लोगों को दिखलाते हैं क्या क्या जानवर है। सियार लिखाई हुई है, लेकिन है कि नहीं ये पता नहीं है, देखते हैं फिर। और टाइगर है इधर, चीता तो नहीं है, टाइगर है। और ये सियार है जो सामने से दिखलाऊंगा आप मित्रों। ये सियार है, वो देख सकते हैं इधर एक सोया हुआ है भाई, और एक इधर है जो अपना कान खजवा रहा है इधर। ये देखो इधर की ओर पूरा छोटा सा है सियार, बहुत बड़ा तो सुनते हैं सियार बड़ा बड़ा होता है। करे भाई ये चींटी है, ये देखो कहाँ चींटी, कहाँ है चींटी, कहाँ है भाई, चींटी यहीं पर था, ये देखो चींटी जा रही है। चलते हैं यार इधर की ओर फिर। अब बारी आ रही है टाइगर का, जो बहुत ख़तरनाक लग रही है। उस समय वो बब्बर शेर दिखलाया था, और उस समय सफ़ेद शेर भी दिखलाया था। अब आ रहा टाइगर, हो रहा घूम रहा है अकेला, पिंजरे में है, करके कुछ नहीं कर सकता। दो टाइगर दिख रहा है, हाँ दो ही टाइगर है, एक सोया हुआ है साथ तक। सामने को चलते हैं, ये रहा घूम रहा है भाई,
ये देखो घूम रहा है पूरा, टाइगर है वैसे। भाई तो जेल है भैया, मैं पूरा जेल ही है वैसे इनके लिए तो। जीवन बहुत। एक सोया हुआ है वो देखो कोने में, वाइट कलर की दिख रही होगी। और इधर भी एक राउंड मार के अंदर चला गया। तो चलो चलते हैं, शो खत्म। लो भाई इधर लकड़बग्घा बोले थे, लकड़बग्घा नहीं दिख रही है, नहीं है, बदबू भी आ रही है। इधर की ओर चलते हैं फिर। उधर के कौन सा पशु पक्षी है? तो इधर लकड़बग्घा था जो कि अभी नहीं है, पिछले बार था जब आया था, तो अभी नहीं है। इधर कौन सा और जंतु जानवर पड़ती है नहीं पता। और इधर एक शेर जो राउंड मारकर फिर से बैठ गया है, अंदर जाके बैठ गया यार। धूप का माहौल है ना, मेन बात। इधर भी नहीं है, इधर भी बदबू है, नहीं है ज़्यादा। निकलने का मार्ग इधर से है, प्रवेशद्वार है। ये तेंदुआ है, तेंदुआ है कि नहीं दिखलाते हैं। ये देखो तेंदुआ, ये भी बैठ गया अंदर जाके। कहाँ से दिखेगा भाई, नहीं है, तेंदुआ ही नहीं है, अंदर जाके बैठ गया है। चलो चलते हैं फिर, अब हो गया है नज़ारा ख़त्म। और इधर पक्षी है, नहीं पता कौन सा पक्षी है, दिखलाते हैं मित्रों। इधर एक पक्षी है जो कि ईमू पक्षी बोलते हैं, वो भी शुतुरमुर्ग के जैसा ही होता है शायद। उधर है, उधर पता नहीं है शायद तक। और वैसे काफ़ी 3-4 पीस था पहले जब आया था, तो अभी तो एक ही पीस है, सब के सब ख़त्म हो चुके हैं। तो चलो चलते हैं जितने भी पक्षियाँ हैं उसकी ओर, और भी दिखलाते हैं फिर उसके बाद ख़त्म हो गया है। ईमू पक्षी शुतुरमुर्ग को जैसा लगती है। ओ भाई साहब, आ रहे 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 आ रहे। शुतुरमुर्ग है भाई, दबा के मार देगा साला। बंधक है, पूरा बाल पूरा झड़ गया है। तो अब बारी है पक्षियों की, जो कि सुंदर सुंदर पक्षियाँ दिखलाना चाहेंगे हम आप लोगों को इधर की ओर। ये है टर्टल, कछुआ, अच्छा लग रहा है। इधर भी स्टार कछुआ, पूरा स्टार जैसा ही है। गो लिज़र्ड, वाह वाह रे वाह। इसको ये है भाई, ये वो है भाई, जीभ बहुत खतरनाक है। गोया यार, गोया, हाँ गोया यार, ठीक ठीक सोचा तो रहे काला। हाँ गोया, गोया इमें गो लिखा है लेकिन गोई है। हाँ छिपकली लिख पड़ जाती है। गोई है भाई, गोया खतरनाक है भाई, जीप खतरनाक है। चलो चलते हैं भाई, डर लगती है। ये है नेवला, नेवला कहाँ है? नेवला नहीं है यहाँ पर, नेवला बिल्कुल नहीं है यहाँ पर। अबे वाह, ये तो है बाबा, सोया हुआ है अपना भाई, ये तो सोया हुआ है अपना भाई। चलो आराम करने दो। हर न उल्लू, उल्लू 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 किधर है बाबा? नहीं है इधर उल्लू। इधर कबूतर, सफ़ेद कबूतर बहुत प्यारा लग रहा है यार। ये भी, ये पैरोट, तोता, बहुत सारे तोता हैं यहाँ पर। और धूप की वजह से हल्का चमक पड़ रही होगी। और इधर भी है तोता, इंडियन तोता। और वो कौन सा है नहीं पता, इंग्लिश वाला तोता है और ये हिंदी वाला तोता है। भाई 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 भाई, सॉरी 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 सॉरी। चलो चलते हैं भाई। इधर भी तोता है, अलग अलग प्रकार के तोता रहते हैं भाई, देखा जाए तो। इधर भी, इधर 3-4 पीस तोता है। ये है कोकाटिल, डिस्कवरी चैनल में देखा था इसको मैं, कोकाटिल को। ये जो बहुत भाई सुंदर दिखते हैं यार कोकाटिल, देख सकते हो, बहुत प्यारा लग रहा है यार कोकाटिल। इधर की ओर चलते हैं फिर। ये भी कोकाटिल है। और ये है बजरीगर, बजरीगर नहीं पता धूप की वजह से अच्छा से नहीं। ये है लव बर्ड, शायद तक नहीं होगा। वो देख है 2-4, नहीं दिख रही है। तो चलो चलते हैं फिर, हो तो गया है। तो फाइनली दोस्तों, आप लोगों को संपूर्ण जितने भी पशु पक्षियां हैं सबको दिखला चुका हूं। और देखा जाए तो पशु पक्षियां बहुत कम हो चुकी है मैत्री गार्डन में।
और जो कि देखने का जो उत्साह बहुत कम हो चुका है। तो अब चलो चलते हैं आगे की ओर, और भी झूला वूला दिखलाना भी बाकी है। तो चलो चलते हैं, और सीधा हो तो गया है, ऑलमोस्ट सभी जगह कवर कर चुके हैं और चलते हैं घर की ओर। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और दोस्तों अगर मेरे इस चैनल पे आप नए हैं तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।